स्टेशन के ठीक नीचे यहाँ पर हम जब कभी भी आते जाते हैं तो यहाँ पर देखते हैं कि हमेशा एक 6 महीने से एक ऐसी आवाज़ आ रही है जो यहाँ से आने जाने वाले से लेकर के यहाँ के स्थानीय दुकानदारों को और यहाँ के पुलिस स्टेशन के कर्मचारियों को, सिपाहियों को और जो भी जनता यहाँ से जा रही है सबको ये आवाज़ बहुत ही ज़्यादा खटक रही है। इसलिए ऐसा लगता है कि पुलिस स्टेशन के सामने कोई फायरिंग हो रही है, मुठभेड़ हो रही है या बम ब्लास्ट हो रहा है। इस तरह की आवाज़ यहाँ पर रोज़ आ रही है। अभी मैं इस आवाज़ के रहस्य उद्घाटन को करने जा रहा हूँ कि आवाज़ कहाँ से आती है। आप देख सकते हैं इस आवाज़ का ये आवाज़ जो है यहाँ से आ रही है और ये आवाज़ पिछले 6 महीने से आ रही है। एक हस्बैंड यहाँ से न BMC की कोई परवाह कर रही है, न कोई प्रशासन, स्थानीय नागरिक यहाँ का ये देखिए ये आवाज़ जो है यहाँ पर अभी कुछ लोगों से मैं यहाँ पर कोशिश करूँगा इस आवाज़ को सुनने के बाद उन्हें कैसे ये आवाज़ जो पिछले 6 महीने से यहाँ पर आप सुन रहे हैं इस आवाज़ के बारे में आपका क्या कहना है? आपको कैसा लगता है यहाँ से आते जाते वक्त? कैसा लगता है? लोग डर जाते हैं अचानक ऐसा कोई अचानक फटाक से आवाज़ आए और ऊपर कुछ होना चाहिए। लोगों को परेशानी है के सामने लगता है सामने होने से हाँ ये दहशत पैदा करता है कि पुलिस स्टेशन के सामने होते हुए भी इस आवाज़ से लोगों को परेशानी नहीं हो रही, परेशानी हो रही है। बहुत परेशानी आप कहना चाहेंगे सर? आप एक मिनट आइए, आप अपने विचार व्यक्त करिए कुछ इस आवाज़ के बारे में आपका क्या कहना है? ये आवाज़ हाँ अच्छा ऐसा लगता है जैसे मोबाइल चालू है पुलिस स्टेशन पे या किसी तरह का ये आवाज़ होता है आपको जैसे पता होती है और दिमाग में क्या होता है सर आप कहना चाहिए दुकानदार है आप क्या महसूस होता है? लगता है ये आवाज़ तो नए आदमी को पता नहीं चलता है कहाँ से आई ऐसा महसूस होता है कि जैसे कोई हादसा हो गया या कोई एक्सीडेंट हो गया, कोई गिर गया या फिर गोलीबारी हो रही, फायरिंग हो रही है। ऐसा सोचकर ऐसा करना पता जल्दी न चलने की वजह से आदमी डर जाता है। थोड़ी देर बाद उसको मालूम पड़ा ये आवाज़ वो अपना रास्ते निकल जाता है। लेकिन 4 महीने से हम देखते आ रहे हैं ये तकलीफ बर्दाश्त करना अब ये बाहर हो गया है, तुरंत इसका हल होना चाहिए। हाँ चलिए ठीक है, कुछ कहना चाहेंगे? आप कुछ कहना चाहेंगे? ये आवाज़ आपको कैसी लग रही है? आवाज़ जो आती है यहाँ से आ रही है ये आपको कैसे कहना है कि पतरे से आवाज़ आ रही है और उससे बहुत दहशत पैदा होती है कि पुलिस स्टेशन के सामने ऐसा लगता है जैसे फायरिंग या मुठभेड़ चालू है। क्योंकि इसकी फायरिंग